भैया मैं ताऊ लोनी वालों आपकी सेवा में भैया। बढ़िया वीडियो आपको आवाज काट के सुनाता भैया। मेरे तुम जहाँ से भी घुसने की कोशिश करोगे सामने एक हिंदुस्तानी फौजी खड़ा मिलेगा जो आंखों में आंखें डालकर और सीना ठोक के कहेगा ये खड़ा हिंदुस्तान, हिम्मत है तो हाँ, ये खड़ा है हिंदुस्तान। लालू लालू यादव आ गए। का बकता कौन ना सुनाता है गाना? अरे कहाँ, हम तो लालू यादव तो बिहार में बैठता है। योगी आदित्यनाथ। जय श्री राम दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं मैं एक योगी हूँ। मैं माला भी जपता हूँ और भाला भी चलाता हूँ। इस बात को आपको समझना चाहिए। उत्तर